हमारी होती, लाइफ हमारी रही, वल्लज़ीना कज़्ज़बू बि आयातिना व लिक़ाए अल-आख़िरति हबितत अमालुहुम हल युज़ज़ौना इल्ला मा कानू यअमलून वत्तख़ज़ क़ौमु मूसा मिन बादिही मिन हुलीयिहिम इज़्ज़न जसदल लहु ख़ुआर अलम यरौ अन्नहु ला युकल्लिमुहुम व ला यहदीहिम सबीला इत्तख़ज़ूहु व कानू ज़ालिमीन वलम्मा सुक़िता फ़ी अय्दीहिम व रौ अन्नहुम क़द ضَلُّوا قَالُوا لَئِن لَّمْ يَرْحَمْنَا رَبُّنَا وَيَغْفِرْ لَنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ وَلَمَّا رَجَعَ مُوسَى إِلَى قَوْمِهِ غَضْبَانَ أَسِفًا قَالَ بِئْسَ مَا خَلَفْتُمُونِي مِن بَعْدِي أَعَجِلْتُمْ أَمْرَ رَبِّكُمْ فَأَلْقَى الْأَلْوَاحَ وَأَخَذَ بِرَأْسِ أَخِيهِ يَجُرُّهُ إِلَيْهِ قَالَ ابْنَ أُمَّ إِنَّ الْقَوْمَ اسْتَضْعَفُونِي وَكَادُوا يَقْتُلُونَنِي فَلَا تَشْمِتْ بِيَ الْأَعْدَاءَ وَلَا تَجْعَلْنِي مَعَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ قال ربي اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفسدين والذين عملوا سيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألباح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون فاختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا فلما أخذتهم الرجفة قال ربي لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي أتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك قال عذابي يصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون موسیٰ کی قوم نے اس کے جانے کے بعد اپنے زیوروں سے ایک بچڑا بنا لیا جس میں آواز تھی کیا انہوں نے یہ نہیں دیکھا کہ وہ کلام نہیں کرتا کہ وہ کوئی راہ نہیں دکھاتا انہوں نے اس کو اپنا معبود بنا لیا درحقیقت وہ ظلم کرنے والے لیکن جب ان کے ہاتھوں کے طوطے اڑ گئے اور وہ یہ سمجھے کہ وہ گمراہ ہو چکے ہیں تو کہنے لگے اگر ہمارے رب نے ہم پر رحم نہ کیا اور ہمیں معاف نہ کیا تب تو ہم گھاٹے میں پڑ جائیں اور جب موسیٰ اپنے قوم کی طرف واپس لوٹے غصے میں اور افسوس میں کہنے لگے تم نے میرے پیچھے اچھی نیابت کی بری نیابت کی تم نے کیا تم نے اپنے رب کے امر کو سے جلدی مچائی انہوں نے وہ تختیاں جو تورات کی تھیں رکھ دی اور اپنے بھائی کے سر کو پکڑ کر اس کو اپنی طرف کھینچنے لگے ہارون نے کہا اے میرے باپ ماں کے بیٹے میری قوم نے مجھے کمزور سمجھا وہ مجھے مارنا چاہتے تھے تو مجھے دشمنوں کے سامنے میری ہنسی نہ اڑاؤ اور مجھے ظالموں میں شمار نہ کرو موسیٰ نے کہا اے میرے رب مجھے معاف کر دے میرے بھائی کو بھی اور ہمیں اپنی رحمت میں شامل کر اور یقیناً تو سب مہربانی کرنے والوں سے بڑھ کر مہربانی کرنے والا لیکن جن لوگوں نے بچڑے کو اپنا معبود بنایا ان کو ان کے رب کے غضب نے ضرور گرفتار ہو کر کے وہ رہیں گے اور دنیا کی زندگی میں ضرور ذلت پائیں گے ہم جھوٹ بولنے والوں کو ایسی ہی سزا دیتے ہیں مگر جو لوگ برے کام کرتے ہیں اس کے بعد پھر وہ توبہ کر لیتے ہیں بشرطے کہ وہ ایمان بھی لائیں تو یقیناً اس کے بعد تمہارا رب بخشنے والا اور مہربان ہے جب موسیٰ کا غصہ ٹھنڈا ہوا انہوں نے تختیاں اٹھا لیں اور اس کے نسخوں میں ہدایت اور رحمت تھی ان کے لیے جو اپنے رب سے ڈرتے ہیں پھر موسیٰ نے اپنی قوم میں سے 70 افراد کو چنا مقررہ وقت پر مقررہ مقام پر جب ان کو بجلی نے پکڑ لیا تو موسیٰ نے کہا اے میرے رب اگر تو چاہتا تو تو پہلے ہی ان کو اور مجھے بھی ہلاک کر سکتا تھا کیا تو ہم کو ہمارے کچھ بیوقوفوں کے عمل کی بنا پر ہلاک کرے گا یہ تو صرف تیری ایک آزمائش تھی تو جس کو چاہے ہدایت دے تو جس کو چاہے گمراہ کرے وہی ہمارا کارساز ہے تو ہماری مغفرت کر اور ہم پر رحم فرما اور بے شک تو سب سے بہتر معاف کرنے والا ہے اور ہمیں اس دنیا کی زندگی میں تو بہتری لکھ لے اور آخرت میں بھی کہ ہم تیری طرف رجوع ہوئے ہیں اور اللہ نے فرمایا کہ میرا عذاب تو جس پر میں چاہتا ہوں نازل ہوتا ہے اور میری رحمت ہر چیز پر گھری ہوئی ہے ہر چیز کو گھری ہوئی ہے لیکن اس رحمت کو میں نے لکھ دیا ہے ان لوگوں کے لیے جو تقوی اختیار کرتے ہیں جو زکات دیتے ہیں اور جو
हमारी आयतों पर ध्यान रखते हैं। गुज़श्ता आयात में आप यहाँ तक सुन चुके हैं कि मूसा अलैहिस्सलाम तशरीफ ले गए कोहे तूर के ऊपर, और वहां जाने के बाद चूंकि कौम गुलामी से निकल आई और उसको एक निज़ाम की तलाश है, एक शरीयत की तलाश है, एक कानून उसको चाहिए, इसलिए कोहे तूर के ऊपर मूसा अलैहिस्सलाम जा रहे हैं शरीयत लेने के लिए। यहाँ तक की पूरी तफसीलात आपके सामने आई, उनको दोहराने की जरूरत नहीं है। हिंदुस्तान के मौजूदा हालात से जो मैं उनको टैली करता हुआ जा रहा था, इस सब चीज को दोहराने की जरूरत नहीं है, आप सुन चुके हैं। अब यहाँ से बात को लेते हैं, वत्तखज़ कौम मूसा मिन बादिही, और पकड़ लिया मूसा की कौम ने मिन बादिही उनके बाद अपने जेवरों से बना लिया इजलन एक बछड़ा जसदन एक जिस्म जिसमें एक आवाज आवाज की एक आवाज की लोग हुआ। मूसा की कौम ने मूसा के जाने के बाद जब वो कोहे तूर पर तशरीफ ले गए हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, तो उन्होंने बनी इसराइल ने एक बछड़ा बना लिया जेवरों से जिसमें भाभा की आवाज निकलती थी, कोई ऐसी सनात थी जिसमें आवाज निकलती थी अपना पूजने के लिए, जो उनका शौक था वो उन्होंने पूरा कर दिया, जिसका बार बार वो मुतालबा कर रहे थे कि हमें हमारे लिए एक माबूद बना दो है मूसा, हम भी गाय की परस्तिश करना चाहते हैं जैसे फिरौनों को हमने गाय की परस्तिश करते हुए देखा है, वो हमारी हाकिम कौम जिसके साथ हम रहते थे, जिसके साथ हमने गुलामी की जिंदगी बसर की है, चूंकि वो बछड़े की परिस्तार थी, चूंकि वो गाय को पूजती थी, लिहाजा हम भी गाय को पूजना चाहते हैं। कदीम जो उनसे रवाबित थे उसके असरात चूंकि उनके दिल में है, इसलिए वो बछड़ा बार बार याद आ रहा है, बार बार गाय याद आ रही है, उसकी परस्तिश याद आ रही है। उस शौक को पूरा कर लिया मूसा अलैहिस्सलाम की जाति, वत्तखज़ कौम मूसा। तौरात इस पूरी कहानी को मंसूब करती है हजरत हारून अलैहिस्सलाम, हजरत हारून अलैहिस्सलाम ने सारा ड्रामा किया मूसा अलैहिस्सलाम के जाने के बाद। हालांकि तौरात खुदा का पैगंबर तस्लीम करती है हारून अलैहिस्सलाम, लेकिन इसके बावजूद वो इसको मंसूब करते हैं जनाब हारून अलैहिस्सलाम। ये एक अजीब दस्तूर रहा है दुनिया की दीगर कौमों में। कुरान करीम जो है अंबियाए किराम के किरदार की वजाहत करता है, कुरान करीम अंबियाए किराम को तमाम जितने भी लफ्जिशें हैं और जितनी भी कमियां हैं कमजोरियां हैं उनसे पाक करार देता है, लेकिन दुनिया के दीगर मजाहिब में पैगंबरों की तरफ सारी कमजोरियां और सारी खराबियां मंसूब की जाती रही। चाहे तौरात ने कौन सा जुर्म है जो पैगंबरों के साथ मंसूब नहीं किया है, अपनी बेटियों के साथ मुलव्वस होने तक का जुर्म जो है तौरात ने पैगंबरों के ऊपर हजरत लूत अलैहिस्सलाम के ऊपर कि वो अपनी बेटियों के साथ नऊज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक उन्होंने बदअमली की बदकारी की, यहां तक मंसूब किया है। तो जाहिर है कि ये दुनिया की दीगर कौमों में ये बात है। कुरान करीम की किताबुल्लाह होने का सबूत ये भी है कि अल्लाह के सारे पैगंबरों को कुरान करीम इस तरह पेश करता है कि उनके ऊपर कोई जुर्म किसी किस्म की कोई छींट कोई नापाकी की गंदगी नहीं। इसके बरक्स हम देखते हैं कि यहूद में भी और हमारे बिरादरान वतन हमारे हनूत में भी आप देखें वेदों को उठा करके देखें कौन सी गंदगी है जो मंसूब नहीं करते हैं अपने देवी देवताओं की। बनी इसराइल तो इसलिए पैगंबरों की तरफ मंसूब करते हैं कि बनी इसराइल ने कितने गुनाह खुद किए हैं, ये शिर्क में मुलव्वस हुए हैं बनी इसराइल, ये गंदगियों में मुलव्वस हुए हैं, ज़िनाकारी में मुलव्वस हुए हैं, सूदखारी में मुलव्वस हुए हैं, जितने भी गुनाह चूंकि मुलव्वस हुए हैं और उन सारे गुनाहों का जवाब पाने के लिए इन्होंने पैगंबरों को भी मुलव्वस कर दिया ताकि कह सकें कि भाई पैगंबर न बच सके तो हम कैसे बच जाए। खाकि इंसान अपने गुनाहों का जवाब ढूंढने के लिए पैगंबरों के किरदार को गंदा किया, ठीक वैसे ही जैसे हमारे बिरादरान वतन ने अपने देवी देवताओं के ऊपर इल्जाम लगाए। श्री कृष्ण के ऊपर कहते हैं कि साहब उनकी 18,000 गोपियां थी, उनकी जो है बांसुरी के ऊपर नाचती थी, कपड़े चुरा के ले गए, नहा रही है, झांक रहे हैं, ऊपर से देख रहे हैं, मक्खन चुरा रहे हैं, एक आफत है, जो भी सारे जराइम 18,000 जो है जिस्मों के अंदर जनाब आ जाते हैं और 18,000 दिनाकारियां कहते हैं। तो इसका मतलब ये है कि अपने खुदा को अपने देवी देवताओं को इस रूप में इसलिए पेश करते हैं कि जो अपने मरहूब और पसंदीदा मशगले हैं उनके लिए खुदाओं का जवाब फराहम कर सके। ये तो खुदा भी करते हैं, ये सब तो वो भी करते हैं, पीछे भाग रहे हैं पार्वती के पीछे भाग रहे हैं, सब धंधे हो रहे हैं सारे, तो फिर हम कर रहे हैं तो क्या हर्ज। हालांकि ये सारे जराइम अगर किसी लड़के से मोहल्ले के मंसूब कर दिए जाए तो पूरी जान के पकड़ लेगी उसको, लेकिन भगवानों के लिए भगवान ये जराइम करते रहे तो कोई बड़ी परेशानी की बात नहीं। तो ये सारी बातें जो अंबियाए किराम के साथ इन्होंने रवा रखी यहूद ने और फिर इन्होंने रखी, इनका वाहिद मकसद ये होता है कि अपनी बदकारियों के लिए जवाब फराहम करें, क्योंकि खुद जो है नेक अमली की जिंदगी बसर कर नहीं सकते हैं, लिहाजा अपनी बदकारियों का जवाब फराहम ईमान लाने वालों में शामिल था सामरी, और उसके बाद उसने ये किया कि सोने चांदी के जेवरात जो थे बनी इसराइल से लिए और घर के एक बछड़ा बना दिया, उसकी मूर्ति बना दी और इस तरह बनाई कि आवाज उसके अंदर से पास होती थी, ऐसी मूर्ति बना दी और कहा कि भाई ये है,
इसकी परस्तिश करो, ये तुम्हारा खुदा है जिसमें खुदा की रूह आ गई है हुलूल करके। हुलूल जो है, शिर्क जो है हमेशा हुलूल का सहारा लेता है। मतलब हिंदू लोग भी ये नहीं कहते हैं कि देवी देवता जो है ये पत्थर के जो पूछ है ये खुदा है, वो ये नहीं कहते हैं, बल्कि वो ये कहते हैं कि इसमें मंत्र जब पढ़े जाते हैं तो भगवान या ईश्वर इसमें हुलूल कर जाता है, आ जाता है, टच हो जाता है। जैसे कि मैग्नेट छू जाए किसी चीज में तो मैग्नेट आ जाती है, ऐसे इसमें ईश्वर के जो है मैग्नेट आ जाता है, इसलिए वो उसको पूछते हैं। तो ये नजरिया हुलूल है कि उसने कहा कि इसमें जो है खुदा गया हुलूल कर गया है, मूसा जिससे मुलाकात करने के लिए गए हैं इसमें बोल रहा है, भाभागे जो आवाज आ रही है इसमें बोला, ऐसा प्रोपेगेंडा किया, इसको ऐसा प्रचलित किया, इस बात को इतना फैलाया कि मूसा अलैहिस्सलाम की बड़ी कौम जो है, जबरदस्त तादाद जो है इस प्रोपेगेंडे में आ गई। अभी बना नहीं है, बशरा तैयार हो रहा है, प्रोपेगेंडा सिर्फ चल रहा है कि ऐसा एक खुदा बनेगा और ऐसा होगा और वो मूसा अलैहिस्सलाम का खुदा जो है वो हम बना रहे हैं, ये सब उसने किया। तो मुसलमान है, सामरी बनी इसराइल में शामिल है, इसलिए इस पे यकीन कर रहे हैं सारे लोग। पेशवाई का मकाम हासिल है, अपनी करामतें दोहरा रहा है, सूरह तहा में आप देखेंगे कि अपनी करामतें बयान कर रहा है सामरी, यानी उनमें मुकद्दस शख्स की हैसियत से पेश हो रहा है कि मैंने तो जिब्रील को देखा और मैंने तो उनकी राख डाल दी और इस जान पड़ गई। तो अपने आप को एक बड़े वलीउल्लाह के रूप में पेश कर रहा है बनी इसराइल के अंदर सामरी, और अंदर से क्या है, मक्कार है, उस समाज को तोड़ देना चाहता है, तौहीद यानी दरवेशी के लिबास में है, करामतें अभी सुना रहा है और अंदर से जो है बनी इसराइल के इतिहास को पारा पारा कर देना चाहता है, उसमें गलत तसव्वुरात इंजेक्ट करना चाहता है। यानी वही बात जो इब्ने सबा ने मुसलमानों के साथ की। इब्ने सबा जो था वो एक मुसलमान था, मुसलमानों के रूप में शामिल था, यहूदी से मुसलमान हुआ था, लेकिन उसने जो है ऐसा भड़काया और ऐसे नए अकायद शामिल किए। अब आप जो ये सुन्नी और शिया की कश्मकश देखते हैं, जो शिया अकायद है, ये सब इब्ने सबा की साजिश है। मुसलमान था, मुसलमान के रूप में था, लेकिन ये अकायद उसने मुसलमान मुस्लिम माशरे में इंजेक्ट कर दिए। आज जो है हजरत अली को खुदा बनाना और सारी बातें उसने कहना शुरू की, और फिर ऐसा मुसलमानों को आपस में लड़ाया और ऐसा खून बहाया कि तो बाद में मालूम हुआ कि आदमी मुसलमान के बीच में जो है मुसलमानों का दुश्मन था। इब्ने सबा ने जो रोल किया वो गया सामरी ने बनी इसराइल के साथ, दरवेशी के लिबास में आया, और ऐसे बहुत से हुए हैं, बहुत से लोग हैं जो मुकद्दस लिबास में आते हैं और आप नहीं जान सकते हैं कि किसके आलेकार है। लॉरेंस ऑफ अरेबिया था, अंग्रेजों का जो एजेंट था, बरसों नमाजें पढ़ाता रहा मस्जिदों के अंदर, इमाम बना रहा, पेशवा बना रहा, और हालांकि था वो एक एजेंट, मुसलमानों को उसने जो है तबाह कर दिया। उसने अपने कुत्ते की जो है कुत्ते की लाश जो है भिजवा दी, और वो कह दिया कि वलीउल्लाह है, उनकी कब्र है, और उसका कुत्ता दफन था। यहाँ तक बात, उसने जो किताब लिखी थी उसने सबको मजाक उड़ाया मुसलमानों। तो ये हकीकत है कि इस तरह के जो है किरदार होते हैं माशरे के अंदर जिन्हें आप पहचान नहीं सकते। ये सामरी ने किया, और हमारे यहाँ ऐसे से बेवकूफ पड़े हैं, एक दीनी दरगाह के फाजिल हैं जनाब, उन्होंने अपना नाम रखा है ताजवर सामरी, जो कि कम्युनिस्ट पार्टी के लीडर भी रहे, ये सामरी की नस्बत तो फख्र है जनाब, नाम रखा अपने ताजवर सामरी हो और हैं आलिम दीन। तो इस तरह के सामरी फितरत उलमाए दीन होते हैं, हर जगह मौजूद होते हैं। मूसा अलैहिस्सलाम, अल्लाह ताला फरमा रहा है ये हारून अलैहिस्सलाम ने नहीं किया, ये जो कुछ भी किया ये सारा ड्रामा सामरी ने किया था, कौम मूसा ने किया था, मिन बाद ही मूसा अलैहिस्सलाम की गैर मौजूदगी में किया। मालूम हुआ कि कायद अगर नहीं रहे तो कौम की गुमराह होने के इम्कान बढ़ जाते, अगर सही कायद मौजूद ना रहे, सही कायद का मौजूद रहना जरूरी है, वरना किसी को भी मिसगाइड करने का मौका मिल जाता। मिम्बाद ही, कुरान मिम्बाद ही पे इसीलिए जोर दे रहा है कि मिम्बाद ही, उनके बाद, मिन हलीम, अपने जेवरात से, सोने के जेवरात से कहा कि लाओ, किससे बनेगा खुदा। सोना बहुत कीमती धात है ना, जिसे हकीम लोग कुश्ते बना देते हैं सोने के, तो लोग समझते हैं जो कीमती धात है उसका कुश्ता भी बड़ा ताकतवर होगा। हालांकि अगर उसे हम कहते हैं कुश्ता हम गमले में डाल दें तो फूल बहुत अच्छी निकले तो नहीं मानेंगे, भाई सोना कीमती है तो कुश्ता भी इतना ही कीमती होगा, इसलिए ईश्वर भी इससे ही बनेगा। बस सोने ज्यादा कोई कीमत दुनिया में किसी चीज की इंसान के लिए होती नहीं है, पर इसको समझते हैं अपने हमारे जो है इतना ही अकील है कि सोना बहुत कीमती है तो अल्लाह मियां सोने ही से बनेंगे, ये उन्होंने सोच लिया। फिर है ली ये दहकान की समझ है ना कि वो कहा कि नवाब रामपुर का प्याला जो है 15,000 रुपए में तैयार होता है, कहने लगे मेरा घी ही होता होगा उसमें, तो भाई इतनी ही अकील है, समझते हैं सोने से कीमती कोई चीज ही नहीं है। तो उसके जेवरात से जो है अल्लाह ताला तामीर हो, मतलब भगवान बनेगा, ईश्वर बनेगा, अल्लाह ताला बनेगा। मीन हली ही मेरी जन जैसे दल्लाहर, जिसमें भाभा की आवाज निकलती थी, ऐसा एक ड्रामा किया, ऐसा आवाज उसमें गुजरती थी, खिलौना जैसे होते हैं आजकल भी आप देखें मिलते हैं प्लास्टिक के खिलौने, किसी कुत्ते की आवाज़ निकल रही है, बिल्ली की आवाज निकल रही है, सब आवाज के वो होते हैं, उसमें खौर आवाज निकल रही है। अभी बनी इसराइल ने देखा नहीं है सब, ये आवाज आवाज का चक्कर जो है अभी प्रमंडा हो रहा है कि बनेगा ऐसा खुदा, बनेगा ऐसा आएगा, और पूरी रौ बह रही है। हारून अलैहिस्सलाम समझा रहे हैं, मान नहीं रही है कौम, हत्ताकि हारून अलैहिस्सलाम नाराज होकर के बैठ जाते हैं जाकर, आज भी वो मस्जिद मौजूद है, मस्जिद हारून जो है सहरा इस्माइल में, जहां वो नाराज होकर के मौतकी होकर बैठ गए कि मारो इस कौम को, इसकी समझ में बात नहीं आई, बदला समझाया लेकिन समझ में नहीं आई। तो ये भा भा जो है पूरी कौम भा भा के पीछे भाग पड़ी, अल्फाज नहीं, मानी नहीं, कोई माकूलियत नहीं, भीड़ की ये नफ्सियात होती है, बस जो उड़ गई तो उड़ गई, सब उसके पीछे भाग रहे, आवाज है खाली, कोई माकूलियत नहीं। कुरान करीम सवाल कर रहा है, अवलम यरौ अन्नहु ला युकल्लिमुहुम वला यहदीहिम सबीला, क्या उन्होंने ये बात नहीं देखी, वो उनसे कलाम नहीं करता, वो उनको कोई राह रास्त नहीं दिखाता।
एक सोने का बछड़ा जिसमें महज भामा की आवाज है, क्या राह हयात दिखा सकता है, क्या सीधी राह दिखा सकता है, क्या कलाम कर सकता है। इसका मतलब ये हुआ, मैंने आपको उस रोज समझाया था, इलाह के माना मैंने आपको बताए थे, वह कुरान करीम ये कह रहा है कि इलाह तो वो होता है जो जिंदगी की राह दिखाए, ये कह रहा है कुरान करीम, दावा कर रहा है। अवलम यरव अन्नहु ला युकल्लिमुहुम वला यहदीहिम सबीला, उन्होंने उसको खुदा बनाया जो उनसे बात नहीं कर सकता और जो उनको जिंदगी की राह नहीं दिखा सकता। मालूम हुआ खुदा वो होता है जो जिंदगी की राह दिखाए और जो बात करे, वही तो होता है खुदा। कलाम जो है अल्लाह का ही है, इसलिए कुरान करीम है, युकल्लिमुहुम ये कलाम है और हिदायत भी उसकी है, जिंदगी की राह। तो अल्लाह ताला को जो है, अल्लाह तो वो होना चाहिए और माबूद तो वो होना चाहिए जो जिंदगी की राह बताए, वो होता है। और जो राह ना बताए वो क्या माबूद हुआ, जो जिंदगी का निजाम ना दे सके वो कौन माबूद हुआ। कुरान करीम का दावा यह है कि खुदा वो होना चाहिए जो जिंदगी का निजाम दे, जो राह हिदायत दे, वो खुदा होना चाहिए। अवलम यरव अन्नहु ला युकल्लिमुहुम वला यहदीहिम सबीला इत्तखज़ूहु, लेकिन उन्होंने उसको खुदा मान लिया, बावजूद कि उन्होंने ये देखा कि हमको कोई राह नहीं दिखा सकता, बावजूद कि उन्होंने ये देखा कि हमसे कलाम नहीं कर सकता, वह खुदा कलाम भी करता है और खुदा हिदायत भी देता है, जैसा अल्लाह का ये कुरान कलाम भी है वही उसकी हिदायत भी है। अवलम यरव अन्नहु ला युकल्लिमुहुम वला यहदीहिम सबीला, यह जरूरी है जिसको हम खुदा बनाए उसे जिंदगी का निजाम हम लें, उसे जिंदगी की राह हम पूछें, उसे जिंदगी का रास्ता हिदायत हम पूछें। गोया कुरान करीम ये बता रहा है कि अल्लाह वो नहीं होते जिनकी सिर्फ पूजा की जाती है, बल्कि अल्लाह वो होते हैं जिनसे राह मांगी जाती है। वला यहदीहिम सबीला, पूजा तो उसकी की जा रही थी बछड़े की, लेकिन वो अल्लाह नहीं होते, अल्लाह वो होते हैं जिनसे हिदायत सबील यानी जिंदगी की राह में हिदायत मांगी जाती है। वला यहदीहिम सबीला इत्तखज़ू, लेकिन ऐसा उन्होंने पकड़ लिया, बना लिया, मान लिया, वकानू ज़ालिमीन, हकीकत में उन्होंने जुल्म किया अपने ऊपर भी और समाज के ऊपर। मैं सिर्फ मुख्तसर आज तशरीह करना चाहता हूँ क्योंकि देर मैंने आज शुरू किया है, वरना ये सारे निकात जो है बड़ी तफसील से बयान करने। इत्तखज़ू वकानू ज़ालिमीन वलम्मा सुक़िता फ़ी अयदीहिम, और जब उनके हाथों के तोते उड़ गए, ये अरबी का एक मुहावरा है, सुक़िता फ़ी अयदीहिम, हाथ में कोई चीज गिर गई, छूट गई, गिर गई, तो आदमी को एहसास हो जाता है, यानी हाथों के तोते उड़ गए, जब उन्हें एहसास हुआ अरे ये तो खाली ड्रामा है, तो भाभा की आवाज निकल रही है, खामखा पुरबैंड ने भाग के ले गए सामरी, हमें कुछ भी नहीं है, वराहू अन्नहुम क़द ज़ल्लू, उन्होंने देखा हमें तो गुमराह किया गया है, हमें तो मिसगाइड किया गया है। कालू लम यरहमना रब्बुना, कहने लगे अगर हमारा रब हम पर रहम ना करे और हमें माफ ना करे तो हम तो खसारे में पड़ जाएंगे। इसे क्या मिला आपको? कौम कौम के अफराद बुरे नहीं होते हैं, उन्हें हिदायत की और हक की और बादल की पहचान होती है, लेकिन वो गुमराह कर लिए जाते हैं भीड़ की नफ्सियात के साथ, उन्हें कोई चालाक आदमी जो है बहका लेता है, लेकिन अंदर से उनकी नफ्सियात सही होती है। मुसलमानों की नफ्सियात अंदर से ठीक होती है, वो जानते हैं सच क्या है, बातें क्या है, झूठ क्या है और हक क्या है, मुसलमान पहचानता है, लेकिन उसको तो रो में लोग बहा लेते हैं, लेकिन जब उसको तरबे होता है तो फिर एकदम अल्लाह जाकर जाता है। बनी इसराइल बुरे नहीं है, बनी बुरे नहीं है, उन्हें बहका लिया गया है, सामरी ने बहका लिया है, लेकिन जब देखा अरे इसने तो बहकाया था, तो एकदम उनके अंदर जो हक छुपा हुआ है वो सामने जाहिर हो रहा है, वो कह रहे हैं अल्लाह हमसे तो गलती हो गई, ये तो हमसे गलत काम हो गया, लैलम यरहमना रब्बुना वयग़फिर लना लनकूनन मिनल खासिरीन, अगर तूने माफ न किया तो हम तो घाटे में पड़ जाएंगे। इससे कौम की नफ्सियात का अंदाजा लग रहा है कि बिगड़े हुए लोग नहीं, आमाल बिगड़े हुए हैं, लेकिन अंदाजे नजर बिगड़ा हुआ नहीं है, अभी तो जो है शर्मिंदगी हो रही है कि हमसे गलती हो गई, जब देखा सब अरे तो खाली एक भामा का ड्रामा है, खाली आवाज, ये खाली हमसे शोभदा खेला गया है, सामरी ने अच्छा बेवकूफ बनाया, खूब उल्लू बनाया हमको, तो अब अल्लाह से माफी मांग रहे हैं, लैलम यरहमना रब्बुना वयग़फिर लना, जिससे साफ जाहिर है कि अंदर से मुशरिक नहीं है, ख्यालात गिरे हुए नहीं है, इतकादात खराब नहीं है, अलबत्ता उनको गुमराह किया गया है। सब लोग एक बात कहने लगते हैं, उसके साथ दूसरे लोग भी कहने लगते हैं, उन्हें मौका नहीं मिलता तजिया करने का, एनालिसिस करने का, लेकिन जब मौका मिलता है तो अपनी गलती को गलती मान लेते हैं। ये मुसलमानों की हमेशा से नफ्सियात रही है और यही बनी इसराइल की नफ्सियात अल्लाह ताला यहां बयान। वलम्मा रजा मूसा इला कौमिही ग़ज़बान आसिफा, और जब मूसा अलैहिस्सलाम लौटे दूर से तौरात लेकर गुस्से में और अफसोस में, ग़ज़बान आसिफा, गुस्से में और अफसोस में, गुस्सा किस पर है और अफसोस किस पर है, आप सोचिए गुस्सा भी किस पर है और अफसोस किस पर है। गुस्सा है उन कौम के शरारती और मक्कार लोगों के ऊपर जिन्होंने उनकी भोली भाली कौम को गुमराह किया, उनकी गदम मौजूदगी से फायदा उठाकर, और अफसोस है अपनी कौम की सादा लोही के ऊपर, अपनी कौम पर गुस्सा नहीं है, गुस्सा उन शरारती लोगों पर है, सामरी सिफत लोगों पर, सामरी के साथियों पर, अपनी जाहिल और अपनी नासादा लोह और नादान कौम के ऊपर गुस्सा करने से क्या हाल, इसमें गुस्सा क्यों करना चाहिए, गुस्सा तो उन साजिशों के खिलाफ करना चाहिए जो हमारी कौम को बर्बाद कर रहे हैं, गुस्सा उनके खिलाफ होना चाहिए, गुस्सा अपनी भोली भाली कौम के खिलाफ नहीं होना चाहिए। और हमारे यहाँ ये एक आम दस्तूर है, हम सबसे पहले अपनी कौम का मर्सिया पढ़ते हैं, तुम ऐसे हो, तुम्हारे अंदर ये खराबी है, तुम कीड़ों भरी लाश हो, तुम्हारे अंदर कोई खूबी नहीं है, मुसलमानों का जो भी दानिश्वर और जो भी कायदा आता है पहले मुसलमानों को लानतान सुनाता है, अपनी कौम को लानतान सुनाने से क्या हासिल, ये तो वफादार लोग हैं,
इस्लाम की मिलत है, इस्लाम के वफादार लोग हैं, लेकिन ये सीधे साधे भूले भाले लोग हैं। इन्हें मिसगाइड कर लिया जाता है। गुस्सा अगर दिखाना है तो उन ताकतों के खिलाफ दिखाओ जो इनके तार हिला रहे हैं। इस मासूम कौम के खिलाफ गुस्सा क्यों दिखाओ? इसकी हालत पर अफसोस करो रजबान आसिफा, गुस्सा उन पर करो, उन निजाम उन जो है कायदीन बातिल के ऊपर जो इस कौम को इस्तेमाल करते हैं, और उन कायदीन के और निजाम बातिल के उन पैरोकारों के ऊपर, उनके एजेंटों पर गुस्सा करो जो इस कौम को गुमराह करते हैं। लेकिन इस कौम के साधल आवाम के ऊपर गुस्सा करने की कोई जरूरत नहीं, कोई जरूरत नहीं। इसलिए कि ये कौम बहरहाल अपनी फितरत के एतबार से और अपनी तबीयत के एतबार से वफादार है इस्लाम के कुरान हमेशा रही। इस पर गुस्सा कर इससे अफसोस कर सकते हैं कि अफसोस कैसी शानदार कौम और उसका क्या अंजाम किया है। रजबान आसिफा काला बिक समा खलकतमूनी मिन बादी, मूसा अलैहि सलाम ने कहा तुमने कितनी बुरी मेरी नुमाइंदगी की मेरे बाद, कैसी बुरी नुमाइंदगी की मेरे बाद। ये बुरे हारून अलैहि सलाम से खिताब कर रहे हैं। मैं तुम्हें खलीफा बनाकर गया था, मैं कौम को बेकायद छोड़कर के नहीं गया था, अपने पीछे तुम्हें मैंने खलीफा बनाया था, तुम्हें चाहिए था कि तुम इस कौम को कंट्रोल करते, ये दिखाया तुमने, इतनी अच्छी नुमाइंदगी की तुमने, पूरी कौम को तुमने जो है सामरी के हाथ में खेलने दिया, तुमने उसका कोई मुकाबला नहीं किया। ये कायद का ये मकाम नहीं हुआ करता है। कायद तो मुकाबला किया करता है, हालात को जो है मोड़ने की कोशिश किया करता है, जो मिसगाइड करने वाले लोग हैं उनसे फाइट किया करता है, उनसे लड़ाई लड़ा करता है। ये कायद की पहचान है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरान करीम ने उसवे कामिल में हमारे लिए फरमाया है, आप हैं क़यादत का उसवे कामिल, और आपके लिए क्या शुरू से हिदायत है। या अय्युहल मुद्दस्सिर कुम, ऐ चादर लपेटने वाले उठ खड़े हो जाओ। कायद चादर नहीं लपेटा करते, कुम वो खड़े हुआ करते मुकाबले में। या अय्युहन नबी जाहिदिल कुफ्फार वल मुनाफिकीन वग़लुज़ अलैहिम, कुफ्फार और मुनाफिकीन के मुकाबले में रसूल सख्त बनिए, नरम बनने की जरूरत नहीं। मुकाबला कीजिए इनसे, इनकी साजिशों का मुकाबला कीजिए, इनके सामने हथियार मत डालिए, इनसे झिझकिए नहीं, इनसे डरिए नहीं। नरमी और राफत और रहमत वो मिल्लत के लिए है, दूसरों के लिए नहीं। محمد رسول الله والذين معه اشداء على الكفار رحماء بينهم, तुम्हारी रहमतें अपनों के लिए हैं लेकिन तुम्हारी शिद्दतें दूसरों के लिए हैं। कायद का मकाम ये होता है। कायद जो है हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुरान करीम में सिराज मुनीर कहा गया है, इन्ना अरसलनाका शाहिदन मुबशिरन व नज़ीरन व दाइयन इला अल्लाह बिइज़्निही व सिराजन मुनीरा। ये आपकी शख्सियत की तस्वीर खींची गई है कुरान करीम। आप सिराज मुनीर हैं, यानी आप सूरज हैं, सूरज है रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आ गया, आप सूरज हैं। तो सूरज जो होता है वो क्या चीज होती है? असल में वो एक कायद का सही नमूना सूरज होता है। सूरज सिर्फ रोशनी नहीं देता है, सिर्फ अंधेरे में उजाले नहीं फैलाता है, सूरज तवानाई भी देता है, सूरज हरारत भी देता है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सूरज का रवैया सबके साथ बराबर होता है, यकसा होता है, सबके साथ बराबर, हर करण हर झोंपड़ी और हर खुश्क तर पर हर पक्के और कच्चे मकान पर पहुंचती है। तो कायद जो होता है वो दरअसल सूरज हुआ करता है, जिसका रिश्ता अपनी मिल्लत के हर फर्द से बराबर होता है। उसको देखना पड़ता है मुझसे कोई आदमी टूट ना जाए, ये जमीयत जो हक की है ये बंधी रहे, ये टूटने ना पाए, ये कायद का फर्ज हुआ करता है। उसे याद फरमाया गया, वला कुंत फज़्लन ग़लीज़ अल-क़ल्ब लनफ़ज़ु मिन हौलिक, ऐ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर आप अपनी अपनी इस मिल्लत के लिए सख्त दिल होते, वला कुंत फज़्लन ग़लीज़ अल-क़ल्ब, सख्त दिल होते ये तो भाग जाते सारे आपको छोड़कर, लनफ़ज़ु मिन हौलिक। गोया हुज़ूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तस्लीम अपनी मेहरबानी अपनी रहमत अपनी मोहब्बत से जुड़े हुए हैं उस पूरे काफ़िले। ये कायद का मकाम हर एक का खैर खा और तशद्दुद और इंतशार के जितने असबाब हैं उनका मुकाबला करना, ये एक कायद का फर्ज हुआ करता है। बुरे हालात का मुकाबला और साजिशों के आगे सर न झुकाना, ये एक कायद का फर्ज हुआ करता है। जब मैं तुम्हें छोड़कर गया हूँ खलीफा बनाकर कायद बनाकर, तो तुमने क्या किया? कायद वो होता है इसकी निगाह बुलंद होती है, और जो अपनी मोहरी यानी अपने बातों से लोगों को जोड़ सकता हो, कोई टूट ना पाए, उससे मोहब्बत करें, उसके फॉलोअर्स उससे छोड़ने, और फिर ये कि हम हकीकी हमदर्द हो। हुजूर के बारे में फरमाया गया कि अगर ये आए ये लोग गुनाह करके आपके पास ऐ हुजूर सल्लम, तो क्यों नहीं ये खुदा से दुआ मांगते ताकि रसूल तुम्हारे लिए दुआ मांगे। वला वला नमे ज़लमू अनफुसहुम जाऊका फस्तग़फिरुल्लाह वस्तग़फिर लहुम अर-रसूल लवजदुल्लाह तवाबुर रहीम। क्यों ऐसा ना हुआ? अगर इनसे कोई गलती हुई थी वो अल्लाह के रसूल के पास आते, अल्लाह के रसूल उनके लिए अल्लाह से माफी मांगते। ये अंदाज है हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का। अपनी मिल्लत के जो लोग हैं वो तो एसेट हैं इस्लाम का, वो तो एक एक आदमी जो है मिल्लत के हर फर्द है मिल्लत के मुकद्दर का सितारा। इस्लाम के कारवां में जो आदमी भी है उस काफिले हक में वो इंतहाई कीमती है, उसको टूटने नहीं देना चाहिए, उसको अपने साथ मोहब्बत से अखलाक से जैसे भी जोड़ रखना चाहिए, और दुश्मनान हक के मुकाबले में सीधा फिलाई सबसे दुनिया ने महसूस बन जाना चाहिए। ये होता है क़यादत के मकाम। उसके इकबाल ने कहा कि निगाह बुलंद सखुन दिल नवाज जहाँ फुसोस, यही है रख्त सफर मेरे कारवां की। उसकी शिकायत कर रहे हैं मूसा अलैहि सलाम कि समा खलक तुम उन्हीं में बढ़ा दी, तुमने रोका नहीं, तुमने साजिशें की सामरी ने, उसके खिलाफ तुमने कोई मंसूबा नहीं बनाया, तुमने हार के चले गए, मस्जिद आके बैठ गए, मुकाबला करना चाहिए था। ये थोड़ी होता है। अब हारून अलैहिस्सलाम जो है सवाइयां पेश कर रहे हैं, कह रहे हैं कि
मैंने सोचा तुम यूं कहोगे कि तुमने कौम में फूट डाल दी। मैंने ये सोचा तुम यूं कहोगे अंतकुल अफरक तो भाई ने बनी इसराइल बलम तक कोली, तुमने मेरा इंतजार भी ना किया, फूट डाल दी, लोग किसी को भड़का दिया, किसी को साजिश की, संभाल भी ना सके, कौम के टुकड़े कर दिए तुमने, आप आके यूं कहेंगे, इसलिए मैं चुप हो गया। हर सलाम ने यूं कहा लकद खशीतु अन तकूल अफरक तो भाई ने बनी इसराइल बलम तक कोली, ये कहा लेकिन मूसा अलैहि सलाम तस्लीम नहीं कर रहे। बिक समा खरफ तुम नहीं, तुमने अच्छी नुमाइंदगी नहीं की मेरी, ये क्यादत का तुमने फर्ज अदा नहीं किया। यार मूसा इस्लाम अलकल अलवाह और अपनी तख्तियां रख दी, तख्तियां जो तौरात की थी गुस्से में रख दी, अखजा बिरअस अखीह यजुर्रुह इलैह और अपने भाई का सर पकड़ कर खींचने लगे। अखजा बिरअस अखीह यजुर्रुह इलैह, हारून अलैहिस्सलाम का सर बाल पकड़ लिए, उनके पकड़ के खींचने लगे। हारून अलैहिस्सलाम बड़े भाई मूसा अलैहिस्सलाम, खुदा के पैगम्बर हैं, गौर फरमाएं, खुदा के पैगम्बर हैं, जलील कद्र पैगम्बर हैं और मूसा अलैहिस्सलाम के बड़े भाई, लेकिन इसके बावजूद मूसा अलैहिस्सलाम ये नहीं देख रहे हैं कि मेरे बड़े भाई, एक तो जो उनको मकाम सियादत का हासिल है और क़यादत का जो अल्लाह ताला ने बनाया है जिम्मेदार कौम का, तो जिम्मेदारी जो होती है उसमें रिश्ते नहीं देखे जाते, जिम्मेदारी में रिश्ते नहीं देखे जाते। अब बेनज़ीर भुट्टो ने अपनी माँ को गिरफ्तार करा दिया, नहीं करा दिया, हालांकि माँ है, तो कौन देखता है? जिम्मेदार जो जिम्मेदारी की जो मकाम होता है उसमें रिश्ते नहीं देखे जाते, पहली बात। लेकिन दूसरी इससे बड़ी बात जो है वो ये है कि ये मूसा अलैहिस्सलाम का किरदार जो है ये असल में हक का किरदार है, हक का किरदार है। हक ये बर्दाश्त ही नहीं करता है कि मुदाहनत कोई भी कमजोरी, कोई भी कमजोरी क्यों दिखाई गई। आखिर बात मूसा अलैहिस्सलाम जो है बेकार हो जाते हैं जिस बात से, और भाई भाई को खींचने लगते हैं बालों को, गुस्सा हालांकि भाई के ऊपर नहीं है, याद रखें इस बात को, आप यहां समझ लें। हमारे हल्का इधर से कुरान के हमारे अब आप कहते हैं कि उलमाए किराम पर आप तनकीद ना क्या करें दर्स में, मैं उनको समझा जाता हूँ इस बात को। भाई है मूसा अलैहिस्सलाम जो है बड़े भाई हैं, काबिल एहतराम है, खुदा के पैगंबर है, लेकिन सर के बाल खींच रहे हैं। गुस्सा कोई अपने भाई पर थोड़ी है, गुस्सा तो उन दुश्मनाने इस्लाम पर है जिन्होंने कौम में फूट डाल दी, गुस्सा उन दुश्मनाने इस्लाम के ऊपर है, गुस्सा सामरी पर, उसकी जुरियत के ऊपर, अपने भाई पर नहीं। लेकिन झुंझलाहट अपने भाई पर उतार रहे, अफसोस है अपनी कौम की हालत पर, लेकिन झुंझलाहट अपने भाई पर उतार रहे, ये एक गैरत हक का किरदार होता है। हमें गुस्सा जो है दरखास्त उलमाए किराम पर नहीं, गुस्सा तो उन साजिशों पर है जो हमारी मिल्लत को टुकड़े टुकड़े करना चाहते हैं, जो गलत तसव्वुरात गलत अकायद इंजेक्ट करना चाहते हैं हमारी कौम के अंदर, गुस्सा हमारे ऊपर है। लेकिन जब हम अपने इन बड़े भाइयों को देखते हैं कि ये उनके मुकाबले में चुप हो गए हैं, कि ये उनकी साजिशों का मुकाबला नहीं कर सकते, नहीं करते हैं उनकी साजिशों का मुकाबला, चुप लगा जाते हैं कि तनख्वाह वसूल करने के लिए क्यों में खड़े हो जाते हैं, कि उनको कुरान और हदीस के हवाले फराहम करने लगते हैं, कि उनके दरबारों में जाकर बैठना और मुसाहिबी की सनद हासिल करना अपने लिए इज्जत का सबक समझते हैं, कि उनके छोड़े हुए लुक में चबा लेना, उनको चांदी के वरक चिपकाना जो है सर पर उठाए फिरते हैं, तो यकीन हम ये देखें कि महज हकीर मफादात के लिए बादल की चालों के आगे मुजाहदे उस जज्बे का मुजाहरा नहीं किया जा रहा है, खामोश है, चुप है, तो हम झुंझलाहट में अपने इन बड़े भाइयों के बाल खींचने लगते हैं। ये कभी कभी इनके ऊपर गुस्सा नहीं है, ये वही मूसा अलैहिस्सलाम की गैरत है जो अपने बड़े भाई के बाल खींच रही है। हालांकि एक पैगंबर पर गुस्से का क्या मतलब, काबिल एहतराम है, मोहतरम है, उस पर गुस्से का क्या मतलब, वो बड़ा बड़ा भाई है, इस दर्जे से ज्यादा मोहतरम है छोटे भाई के लिए, इस रिश्ते से और भी ज्यादा मोहतरम है कि वो बड़ा भाई है, लेकिन गैरत हक का जज्बा ये देख नहीं रहा है, दिल की बेताबी बेकरार करती है, इनको तो जो है खड़ा हो जाना चाहिए था। ये माजरतें सोच रहे थे, मूसा से यूं कह दूंगा, ये परेशानी थी वो परेशानी थी, ये उलझन आ गई थी वो उलझन आ गई थी, ये कहने की बात होती है। जो आदमी गैरत हक के जज्बे से सरशार होता है वो तो मैदान अमल में कूद पड़ता है, वो सारे इन खलफियात को सोचा नहीं करता है, ये चीज है। तो अपने बड़े भाई के बाल खींच रहे हैं, ये जो रूह लई हर सलाम कह रहे हैं, काला अपना उम्मा, काला अपना उम्मा है मेरे माँ के बेटे, काला अपना उम्मा है मेरे माँ के बेटे, अपना भाई नहीं कह रहे, माँ जो कि प्यार का लफ्ज है, जो कि शफकत का लफ्ज है, मूसा अलैहि सलाम के गुस्से को ठंडा करने के लिए, तो फुहार डालने के लिए, माँ का रिश्ता याद आएगा तो गुस्सा कम हो जाएगा, माँ का रिश्ता याद आएगा तो गुस्सा कम हो जाएगा, इसलिए कह रहे हैं कि अपना उम्मा है मेरे माँ के बेटे, उनके शबनम उनकी फुहार डालने के लिए उनके जज्बात के ऊपर। मुझे तुम उन जालिमों के साथ शुमार मत करो। साजिश में और कोताही में फर्क होता है, साजिश में और चुप लगाने में फर्क होता है, मुझे मेरे साथ वो रवैया नहीं होना चाहिए जो उनके साथ, गुस्सा तुम्हें उनके ऊपर होना चाहिए, मेरे ऊपर तुम बला तजाली माल कौम जालिमी, तुम मुझे जो है उनके साथ शुमार मत।
قال رب اغفر لي ولي اخي. موسیٰ علیہ السلام نے کہا, اے اللہ مجھے معاف کر دے, میں نے اپنے بھائی کے ساتھ بے ادبی کی, اپنے لیے پہلے معافی مانگ رہے ہیں, ولی اخی اور میرے بھائی کو بھی معاف کر دے. ہارون علیہ السلام کا عذر قبول نہیں کر رہے ہیں, ان کا عذر قبول نہیں کر رہے ہیں. تمہاری قوم تمہیں مار دینا چاہتی تھی, تمہاری قوم تمہیں کمزور سمجھ رہی تھی, تم پر چھا گئی تھی, اس کو قبول نہیں کر رہے ہیں. کہہ رہے ہیں اے اللہ مجھے معاف کر دے, پہلے ادبن اپنا نام لے رہے ہیں, اے اللہ مجھے معاف کر دے اور میرے بھائی کو معاف کر دے, ولی اخی میرے بھائی کو بھی معاف کر دے. ان کو تو یہ چاہیے تھا کہ ٹوٹ پڑتے, یہ لڑ جاتے, ان کو تو یہ چاہیے تھا غیرت حق کے جذبے سے سرشار ہو کر سامری کی ایک نہ چلنے دیتے, اس کی سازش کا مقابلہ اسی کے ساتھ میدان میں آ کے کرتے. لیکن یہ, میں ان کی معافی مانگتا ہوں, اپنے لیے بھی معافی مانگتا ہوں, ان کے لیے بھی معافی مانگتا ہوں, پورے طور سے اس کو قبول نہیں کر رہے. قال ربی اغفر لی ولی اخی وادخلنا فی رحمتک, اور ہم دونوں کو اپنی رحمت میں شامل کر, وانت ارحم الراحمین, کیونکہ تو سب رحم کرنے والوں سے بڑھ کر رحم کرنے والا ہے. ان الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين مفترين. لیکن جن لوگوں نے اس بچڑے کو اپنا معبود بنایا ان کو ہمارے غضب پکڑے گا اور دنیا کی ذلت وہ پائیں گے, کیونکہ ہم افترا کرنے والوں کو جزا ضرور دیا کرتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے یہ قصور بیان فرمایا ہے, اتخذوا العجل, خدا کافروں کو معاف کر دیتا ہے, لیکن جو اسلام کے دائرے میں رہتے ہوئے یعنی غداری کرتے ہیں, بے وفائی کرتے ہیں, خدا ان کو معاف نہیں کرتا. اللہ تعالیٰ شاد فرما رہا ہے, کافر کو خدا معاف کرتا ہے, کفر کو اللہ تعالیٰ برداشت کرتا ہے. لیکن ان الذین اتخذوا العجل, باوجود مسلمان ہونے کے, جنہوں نے اس بچڑے کی پرستش کی, اس کو اپنا الہ بنانے کی کوشش کی, ان کو میں معاف نہیں کروں. اسلام یہ رویے میں فرق کرتا ہے, کافر میں اور مرتد میں اس لیے فرق کرتا ہے اسلام. کافر کچھ بھی کہتا رہے اس کو سزا نہیں دی جائے گی, حضور اقدس علیہ الصلوۃ والسلام کی توہین کرتا رہے اس کو قتل نہیں کیا جائے گا. لیکن مسلمان اگر کوئی کلمہ کفر بولے گا تو قتل کر دیا جائے گا. کفر میں اور مرتد میں فرق ہے, اس لیے کافر میں مرتد میں. مرتد تو ہمارے داخلی نظام کو گڑبڑ کرتا ہے, کافر تو کافر ہے, لیکن مرتد جو ہمارے ہاں اسلام قبول کر لیا اس کے بعد وہ بیک ہو رہا ہے, بیک ٹو دی پویلین, تو وہ تو ہمارے پوری جو داخلی استحکام ہے اس کو خطرے میں ڈال رہا ہے. اگر ایسی اجازت دے دی جائے فکری آزادی کی, اس طرح کی اجازت دے دی جائے, تب تو پھر جو ہے پورا اسلامی معاشرہ جو ہے وہ ختم ہو جائے گا, پورا اسلامی معاشرہ اختلال کا شکار ہو جائے گا اگر یہ بات مان لی جائے. اس لیے جو ہے مرتد میں اسلام فرق کا مرتد معاف نہیں کرتا, مرتد کو معاف نہیں کیا, کافر کو معاف کیا جاتا ہے. لا اکراہ فی الدین کی تعلیم کافر کے لیے ہے, مرتد کے لیے نہیں. دین کے معاملے میں کوئی زبردستی نہیں ہے. اگر کوئی اسلام مسلمان جو ہے یہ کہہ کے جو ہے اور اسلام کے خلاف بکواس کرنے لگے تو اس کو جو ہے قتل کا فتویٰ دیا جائے گا, لیکن کافر جو ہے اس کو معاف کر دیں گے. تو کافر میں مرتد میں فرق ہے. تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ وہ لوگ جنہوں نے مسلمان ہوتے ہوئے بچے کو اپنے معبود بنایا, یقیناً میرا غضب ان پر آئے گا, ان کو میں معاف نہیں کروں گا. کیونکہ جو اس طرح کرنے والے ہوتے ہیں, جو بدنام کرتے ہیں, جو گڈ ول بگاڑتے ہیں اسلام کی, ان کو معاف نہیں کیا جانا چاہیے, ان کو معاف نہیں کیا جانا چاہیے. مغرب جو ہے اس چیز کو سمجھنے سے قاصر ہے. سلمان رشدی پہ اعتراض ہے کہ سلمان رشدی کو قتل کا فتویٰ کیوں ہے, کس لیے, کیا آج کے دور میں جبکہ آزادی فکر و خیال کا دور ہے کسی آدمی کو اپنی بات کہنے کا حق نہیں دیا جائے گا. ہمارے مولانا وحیدالدین خان صاحب فرماتے ہیں کہ آج کا دور تو آزادی فکر و خیال کا دور ہے, آزادی خیر اعلیٰ کی حیثیت رکھی ہے, یہ انہوں نے لکھا. لہٰذا سلمان رشدی کو قتل کا فتویٰ جنہوں نے دیا وہ پاگل ہیں, گدھے ہیں. آزادی خیر اعلیٰ ہے, یعنی آزادی کا مطلب ہے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو سب و شتم. اگر آپ جوڑیں تو ان کا مطلب یہ ہوا کہ حضور کو سب و شتم جو ہے یہ آزادی ہے, اور آزادی خیر اعلیٰ ہے, لہٰذا حضور کو سب و شتم کرنا اور آپ کو نعوذ باللہ من ذالک گالیاں دینا یہ خیر اعلیٰ ہے. اس کا مطلب یہ ہوا, ان کی جو دلیل ہے اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ خیر اعلیٰ ہے, لہٰذا ایسے آدمی کو کچھ نہیں کہنا چاہیے, اس کا ریسپیکٹ کرنا چاہیے, اس کا احترام کرنا چاہیے. لیکن اسلام فرق کرتا ہے کافر میں مرتد میں, یاد رکھیے. اور اس کو قرآن کریم اصول کو بیان فرما رہا ہے, دائرہ اسلام میں آ کر جو پلٹ جائیں گے ان کو معاف نہیں کیا جائے گا. وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ وَالَّذِينَ عَمِلُوا السَّيِّئَاتِ ثُمَّ تَابُوا مِن بَعْدِهَا وَآمَنُوا, اور جو گناہ گار ہوتے ہیں, برے کام کرتے ہیں, پھر وہ توبہ کر لیں اس کے بعد اور ایمان بھی لائیں, کیونکہ بعض اعمال ایسے ہوتے ہیں جو ایمان کو سلب کر لیتے ہیں, وہ خالی توبہ سے کام نہیں چلے گا, توبہ کے ساتھ ایمان بھی لائیں. رحیم, تو اس کے بعد اللہ تعالیٰ یقین بخشنے والا اور مہربان ہے, آخرت میں ضرور بخش دے گا وہ توبہ کے بعد. ولما سکت عن موسى الغضب واخذ الالواح, اور جب موسیٰ علیہ السلام کا غصہ ٹھنڈا ہوا تو انہوں نے اٹھا لی تختیاں جو تورات کی تھیں, وفی نسختها هدى ورحمة للذين هم بربهم يرجعون, اور ان کے ان نسخوں میں جو ہدایت تھی اور رحمت تھی ان لوگوں کے لیے جو اپنے رب سے ڈرتے ہیں. ہدایت اور رحمت, یعنی جب ہدایت ہے وہ زندگی میں راہ میں چلنے کے لیے, اور رحمت ہے اپنے انجام کے اعتبار سے. جب اس راہ پر آپ چلتے ہیں اس ہدایت پر, تو آپ کی زندگی سراسر رحمت مل جاتی ہے. یہ آغاز کے اعتبار سے اللہ کی کتابیں ہدایت ہوتی ہیں, اور انجام کے اعتبار سے خدا کی کتابیں رحمت ہوتی ہیں. واختار موسیٰ قومہ سبعین رجلا لمیقاتنا, اور اس کے بعد موسیٰ علیہ السلام نے 70 آدمی چنے تاکہ لے جائیں کوہ طور کے اوپر توبہ کرنے کے لیے. یہ جرم عظیم جو ہوا ہے, قوم میں پھوٹ ڈالی گئی ہے,
कौम चाहे भेड़ चाल चली है, मिसगाइड हुई है, गलत क्यादत के साथ बर्बाद हुई है कौम। इसलिए मूसा अलैहिस्सलाम जो है ले जाते हैं 70 आदमियों को तौबा कराने के लिए। ये तरीका होता है बड़े बड़े लीडर और नेता जो गुमराह कर रहे थे उन सबको पकड़ के ले जाते हैं कि जाके तौबा करो अल्लाह के सामने। आज जो हम जो है जरा सी कोई परेशानी होती है, जरा सी पिटाई होती है, तो यौमे दुआ का ऐलान कर देते हैं। सारे वो लोग जो कौम को इस हालत तक पहुंचाने के जिम्मेदार हैं, जुम्मे के दिन यौमे दुआ का ऐलान कर देते हैं। हालांकि यौमे दुआ से पहले यौमे तौबा का ऐलान होना चाहिए। उन सारे जुआमा को जो मिस गाइड करें अल्लाह के हुजूर में पहले मगफिरत, जैसे मूसा इस्लाम ले जाते हैं 70 लीडरों को उठा के कि अल्लाह के सामने जाके तौबा करो, पहले हमें तौबा करनी चाहिए। इसलिए कि जब हमारा नाम है अमाल सियाह हो तो सियाह हाथों से जो हाथ खुदा के दरबार में उठाए जाते हैं वो झटक दिए जाते हैं। ऐसी दुआएं कबूल नहीं, ऐसी दुआएं कबूल नहीं होती। दुआओं के लिए भी पहले हाथ बनाने पड़ते हैं, पहले हाथ बनाने पड़ते हैं, उसके बाद दुआएं शरफ कबूल पाती हैं। तो एक यौम तौबा का ऐलान होना चाहिए। हकीकत में मैं कहता हूँ يوم التوبة واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا فلما اخذتهم الرجفة جب ایک کڑک آئی ان کے اوپر قال رب لو شئت اهلكتهم من قبل وإياي موسی علیہ السلام نے کہا اے میرے پروردگار اگر تو چاہتا تو ہمیں ان سب کو پہلے ہی تو ہلاک کر سکتا تھا اتهلكنا بما فعل السفهاء منا ہمارے جو بیوقوف کچھ کر بیٹھے ان کی سزا تو کیوں دے رہا ہے ہم کو ان ہی الا فتنتك یہ تو تیری آزمائش تھی وہی جو خدا کا قانون آزمائش میں آپ کو سمجھا چکا ہوں قانون آزمائش اور عذاب اسی کا حوالہ دے رہے ہیں موسی علیہ السلام اور لطیف طور سے گویا یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اللہ تیری آزمائش تو فرماتا ہے لیکن تیری آزمائش میں کھڑا اترنا کوئی آسان کام تو نہیں ہے۔ ایک اس قانون کا حوالہ دیتے ہوئے انڈائریکٹ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ تیری آزمائش میں تیرے فضل کے بغیر کامیاب ہونا آسان کام بھی تو نہیں ہے۔ انہیں لافی تو دکھ تو ذل وہ ہمیں چاہو تحریم دشا انت ولی ہونا تو ہی تو ہمارا کارساز و مالک ہے۔ فغفر لنا ورحمنا ہمیں معاف کر دے، ہم پر رحم کر دے۔ وانت خیر الغافلین تو تو سب سے زیادہ معاف کرنے والا بخشنے والا ہے۔ وکتب لنا فی ہذہ دنیا حسنہ اور ہمارے لیے اس دنیا میں بھی بہتری لکھ دے، وفی الاخرہ اور آخرت میں بھی لکھ دے۔ دنیا کی بہتری پہلے مانگ رہے ہیں موسیٰ علیہ السلام، وکتب لنا فی ہذہ دنیا حسنہ وفی الاخرہ، کیونکہ جو قومیں دنیا میں بہتری نہ پا سکیں وہ آخرت میں بہتری پانے کا دعویٰ کیسے کر سکتی ہیں۔ میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ قرآن اگر نسخہ شفا ہے تو اسے دنیا میں ہماری حالت کو جو ہے سدھارنا چاہیے، اور اگر وہ دنیا میں اپنے وعدے پورے کرنے میں ناکام رہتا ہے تو آخرت میں اس کے وعدوں کو کیا بھروسہ رہ جاتا ہے۔ دنیا میں تو اس کے وعدے ہیں کہ میں تمہیں عزت دوں گا، وللہ العزت وللرسول وللمؤمنین، میں تمہیں اعلان کروں گا، میں تمہیں سربلند کروں گا، دنیا کی بہتری بھی تمہیں اس کے نتیجے میں ملے گی۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ، تو دنیا کی بہتری تو یہ ایک تھرمامیٹر ہے، اگر ہم دنیا میں کامیاب ہو رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے آخرت میں بھی کامیاب ہوں گے، یعنی ہم قرآن کو فالو کر رہے ہیں تبھی دنیا میں کامیاب ہو رہے ہیں، کیونکہ قرآن دنیا اور آخرت کی کامیابی کا ضامن ہے۔ اور جب ہمیں دنیا میں کامیاب کر رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم نے قرآن کو پکڑ رکھا ہے، اور جب پکڑ رکھا ہے تو ہم آخرت میں بھی کامیاب ہوں۔ تو پھر موسیٰ علیہ السلام دنیا کی بہتری پہلے مانگ رہے ہیں کہ یہ آدھی دنیا حسنا، دنیا کی بہتری مانگنا کوئی مادہ پرستی نہیں ہے، تو مادہ پرستی نہیں۔ مومن اور مسلم اور امت مسلمہ جب دنیا میں طاقتور ہوتی ہے تو حقیقت میں اسلام طاقتور ہوتا ہے، یاد رکھیں۔ امت مسلمہ کو اسلام سے الگ نہیں کیا جا سکتا ہے۔ ہے کچھ ایسے بھی اسلام پسند بڑے نازک لکھنوی انداز کے جو کہتے ہیں مسلمان الگ ہیں اور اسلام الگ ہے، اور ہمیں اسلام کے لیے سوچنا چاہیے اور مسلمانوں کے لیے نہیں سوچنا چاہیے، لیکن اسلام کا جھنڈا جو ہاتھ اٹھاتے ہیں اگر وہ مضبوط نہ ہو تو کیسے اٹھایا جائے گا؟ اگر ایک قوم جو ہے مضبوط نہیں ہے، یاد رکھیں دنیا میں ہمیشہ قوم اپنے مذہب کی حفاظت کرتی ہے ہر قوم، اور جب قومی کمزور ہو جائے تو مذہب محفوظ نہیں رہا کرتی۔ اسپین میں کیا ہوا، ہم لوگ کمزور ہوئے تو ہمارا مذہب کہاں محفوظ رہا، ہمارا دین کہاں محفوظ رہا؟ جو لوگ ہمارے دین کو کمزور کرنا چاہتے ہیں وہ حقیقت میں قوم کو کمزور کرنے کی بات کرنے لگتے ہیں۔ جو قوم تعلیمی اعتبار سے، معاشی اعتبار سے، مادی اعتبار سے مضبوط نہیں ہوتی، وہ قوم اس قابل بھی نہیں ہوتی ہے کہ وہ اپنے دین اور اپنے مذہب اور اپنی تہذیب کی حفاظت کر سکے۔ مسلمان کو مضبوط کرنا، مسلمان کو دنیا میں بہتری حاصل ہونا، مسلمان کا دنیا میں جو ہے طاقتور ہونا، یہ حقیقت اس کے دین کا طاقتور ہونا ہے، بشرطے کہ اس کے دل میں جذبہ دینی اور احساس دینی موجود ہو۔ دونوں کو الگ نہیں کیا جا سکتا ہے۔ لوگ کہتے ہیں مادہ پرستی کی تلقین، مادہ پرستی کی تعلیم نہیں دینی چاہیے بلکہ صرف آخرت کی بات کرنی چاہیے، آخرت بنانے کی بات کرنی چاہیے۔ دنیا میں جو ہے ہم ایک بھیک مانگے رہے، دنیا میں ایک بھیک مانگے کشکول جس کے ہاتھ میں ہو، دنیا سے جو بھیک مانگ رہی ہو، دنیا کے خیرات پہ جو قوم زندہ ہو، ہر ایک آگے ہاتھ جوڑتی ہو، ہر ایک آگے ناک رگڑتی ہو، وہ قوم اگر دنیا میں چوراہے پہ کھڑے ہو کے یوں کہے ہمارا اسلام دنیا اور آخرت کی عزت کا ضامن ہے تو دنیا مذاق نہیں اڑائے گی۔ جی رہے آپ کے بدن پہ لٹک رہے ہیں، بات کرنے کی آپ کو سلیقہ نہیں ہے، جی حالت آپ کے قوم کے اندر ہے، اور آپ کہتے ہیں پوری دنیا کی قیادت ہم کریں گے۔ آپ کا حق کیا ہے؟ پہلے اپنا منہ تو بنائیے۔ جو قوم دنیاوی اعتبار سے یک یاد رکھے اسٹرانگ نہیں ہوتی، وہ اس بات کا حق نہیں رکھتی ہے کہ وہ دنیا کی خلافت پہ اپنا حق جمائے، اپنا استحقاق۔ وقت لنا فی ہذہ دنیا حسنہ، ہمیں دنیا میں اللہ سے بلند کر، کیونکہ ہم نے غلامی کی زندگی گزاری۔ بنی اسرائیل کتنے سالوں تک، صدیوں سے جو ہے اس ملک میں جو ان کا اپنا ملک تھا غلامی کی زندگی گزارتے رہے، اللہ فرعون جو ہے سربراہ تھا ان کا، اور ہم صدیوں تک اس ملک میں غلام رہے، اب ہمارے لیے تو اس دنیا میں بہتری کی زندگی عطا فرما۔ وقت لنا فی ہذہ دنیا حسنہ وفی الآخرۃ انا ہدنا الیک، کیونکہ ہم تیری طرف پلٹ آئے ہیں۔ ہدنا
हम तेरी तरफ पलट आए हैं, जब पलट आए हैं तो तेरी रहमतों पे हमारा हक होना चाहिए। इन्ना हुदना इलैक, और ये इसी लफ्ज से बनाया गया यहूद, हुदना ही से बनाया गया यहूद, जो पलट आए इसी हुदना से बने हैं। इसका मतलब अल्लाह ताला यहूद को शर्मिंदा करना चाहता है, तुम्हारा नाम तो यहूद है और इसी लफ्ज से बना है इन्ना हुदना इलैक, लेकिन तुम अल्लाह की तरफ पलटने के लिए तैयार नहीं। इन्ना हुदना इलैक قال عذابي يصيب به من اشاء ورحمتي وسعت كل شيء فساكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاه والذين هم باياتنا يؤمنون। अल्लाह तआला इरशाद फरमा रहा है यहां पर अपना फलसफा अज़ाब मजीद वाज़े कर रहा है। ऐ मूसा, मैं अपना अज़ाब उसको देता हूं जिसको मैं चाहता हूं, यानी जो कौम अपने आप को अज़ाब का मेरे हकदार साबित कर देती है उसको मेरा अज़ाब देता है। मैं उसी को चाहता हूं जो अपने आप को हकदार साबित कर देती है। मेरा अज़ाब आता है उन लोगों पर जो अज़ाब का मुस्तहिक खुद को बना ले। वरहमती वसीअत कुल्ल शय, लेकिन मेरी रहमत तो हर चीज पर वसी है। वो जिन पर अजाब आता है क्या वो मेरी रहमत से वंचित होते हैं, वो महरूम होते हैं क्या? जिंदगी की दौलत जिसको मिलती है, एक सांस मिलती है, पीने का एक घूट पानी का जिसको मिलता है, एक लुकमा जो आदमी खाता है, एक जरा सी चीज जो आदमी चखता है, क्या वो सब मेरी रहमतें नहीं है? हाँ, जिन पर अजाब आते हैं मेरे, वो भी मेरी रहमतों से जो है मुस्तफीद। अजाब तो मैं लाता हूँ जरूर लोगों के नताइज आमाल बद के नतीजे में, लेकिन मेरी रहमतें हर एक पर छाई हैं, उन पर भी छाई हैं जिन पर अजाब मेरा, उन पर भी। लेकिन अगर तुम ये चाहते हो कि सिर्फ मेरी रहमत ही आए, और ऐसी रहमत जिसमें जरा सी आजमाइश और जरा सी अजाब का शिम्मा ना हो जरा सा, तो ये बात मैंने आखिरत में खास की है उन लोगों के लिए जो तीन शर्तें पूरी करें। एक ये कि जिंदगी के हर मामले में खुदा का खौफ मलहूज रखें, लदीन तकून वही उतून जकात, और दूसरे ये कि जो जकात अदा करें, जकात अदा करें, ये सबसे बड़ा इम्तिहान है। नमाज पे नहीं रखा अल्लाह ताला ने डिपेंड, जकात पे रखा है। नमाज में क्या हल्दी लगा लगे ना फिटकरी रंग चौखा, कुछ फ्रीफ्रीवर्ड में जाता क्या है, गया जाके मजे नमाज पढ़िया है, उसमें गया क्या जेब से? जकात जब अपनी कमाई दौलत अल्लाह की राह में देनी पड़ती है तो पता चलता है कि कितना ईमान है इनके, कितना ईमान है, क्योंकि चमड़ी तो लोग दे देते हैं लेकिन चमड़ी नहीं दिया करते हैं। तो अल्लाह ताला ने जकात पे डिपेंड किया है, नमाज पे नहीं। अल्लज़ीन तकूना वही उतूना जकात वल्लज़ीन हुम बिआयातिना युमिनून, जकात से आदमी का इखलास साबित होता है। वल्लज़ीन हुम बिआयातिना युमिनून, और ये कि जो लोग मेरी आयतों पर ईमान लाए, एतराफ करें, जो मेरी आयतों को एतराफ करने के बाद इनकार कर दें, तौहीद का वादा करें और बशरे को पूछने लगे, उनके लिए मेरा कोई वादा नहीं। अजान हो रही है इसलिए मैं दस को बंद कर रहा हूँ। कोई सवाल अगर आप करना चाहें मौके से पूछ लीजिए। कौम को व्यवस्था रहे शजर से उम्मीदें बाहर रख, कौम को तहरीक इस्लामी से वाबस्ता रखते हुए मजबूत करना है। ये थोड़ी के खाली सईद हामिद भी तो यही कह रहे हैं, सईद सोलबत भी तो यही कह रहे हैं, तो बनिया बना दीजिए कौम को, साहूकार बना दीजिए, ये थोड़ी है। कौम को तहरीक से वाबस्ता रखते हुए अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहिम व अला आलि इब्राहिम इन्नक हमीद मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहिम व अला आलि इब्राहिम इन्नक हमीद मजीद। रब्बना इन्ना ज़लमना अनफुसना व इन लम तग़फिर लना वरहमना लनकूनन मिनल ख़ासिरीन। सुभान रब्बिक